दोस्तों अभी जो गाड़ी आने वाली है होंडा एक्टिवा, इसमें जो सामान इसे आपने नया डाल दिया, नया डालने के बाद जैसे नया सामान आप यूज़ करने के बाद जो दूसरा एक सामान होता है आप यूज़ नहीं करते, जो नया डालते हो, नया यूज़ करते हो, वो जल्द से जल्द ख़राब हो जाता है। गाड़ी का पिकअप का प्रॉब्लम होता है, गाड़ी आपकी झटका मारती है। किस वजह से होता है, काय को प्रॉब्लम होता है? अभी जो वीडियो आ रही है, वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। वो प्रॉब्लम बहुत ईजी से आप सॉल्व कर सकते हो। तो होंडा एक्टिवा या एसएस या माइस्ट्रो जो स्कूटर वाली गाड़ी होती है जिसमें विदाउट गियर वाली, कभी भी आप क्लच रोलर या क्लच गोली भी बोला जाता है, देख लीजिए। अभी ये नया है, तो पूरा नया। अगर आप ये नया चेंज कर रहे हो, इसमें 6 पीस आता है, आपको वो भी दिखा दे रहा हूँ मैं। ये देखिए, इसमें देखो 2, 2, 4, 2, 6 पीस आता है। कभी भी आप इसको चेंज किए, क्योंकि ये गाड़ी में चेंज हो चुका हुआ है। जैसे मान लो नया डाल दिए, ये नया डालने से पहले, जैसे आप नया यूज़ कर रहे हो, उससे पहले आपको क्या चीज़ देखना है, इसको देखना है। अगर आपने नया नहीं डाल दिया, अगर आपके पास बजट कम है तो आप डुप्लीकेट डाल दो, जैसे लोकल कोई दूसरी कंपनी का या फिर ओरिजिनल। इसको अगर जैसे नया भी आपको बताया था रोलर, जो 6 रोलर बताए थे, उसको अगर ख़राब हुआ है तो अगर आप डालोगे तो वापस रोलर ख़राब हो जाता है, गाड़ी में पिकअप प्रॉब्लम होता है, गाड़ी में झटका मारना चालू हो जाता है। आपको दिख रहा होगा, ये पोजीशन देख लीजिए, ये अलग पूरा कटा हुआ है। देखो एक कटा हुआ है, और भी दिखा दे रहा हूँ मैं, एक आपको दिख रहा होगा, ये देखिए यहाँ भी आपको दिख रहा होगा, ये वाला ये भी कटा हुआ है, ख़राब हो चुका हुआ है। अगर ये ख़राब होता है, अगर आप नया डाल रहे हो, देखो ये भी कटा हुआ है, अगर आप नया रोलर डाल रहे हो, ये देखिए ये भी ख़राब है, इधर भी ख़राब है, इधर भी मार लगा हुआ है, खाली एक सही है, ये दूसरा सही है, तीसरा ये देखो एक समझ ले, 2, ये 2, 4, बस 4 ही चीज़ सही हो, बाकी सब कटा हुआ है। अगर आप नया वापस बोल रहे नया रोलर डाल दिए, वापस रोलर कट हो जाता है। कभी बाई चांस आपके पास गाड़ी आए तो हमारे वीडियो थ्रू से बहुत इजी से काम को सीख सकते हो, काम को कर सकते हो। अगर आपकी गाड़ी ख़राब है, वापस रिपीट कर रहा हूँ, या कोई दूसरी कंपनी डाल दो, और ओरिजिनल लेने जाओगे तो 600 रुपये के ऊपर ये वाला पार्ट है। रोलर डाल के कुछ फ़ायदा नहीं हो। अगर रोलर डाल दिए, कोई सस्ता डाल के खाली टेम्पर वाइज चल सकता है, ज़्यादा इसके लाइफ नहीं होता है। अगर रोलर डाल दिए, ये कटोरा नहीं डाले, ये आपका रोलर ख़राब हो जाता है, जैसे क्लच गोटी बोलते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी, अगर आपका वीडियो हमारा अच्छा लगा, इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन घंटी दबाओगे, नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा बहुत ईजी से आपके पास पहुँच जाएगा। और दूसरी बात, इसमें ग्रीस, कोई एक वीडियो मैंने देखा था कि बच्चे हमारा बता रहे थे कि उसमें ग्रीस भरा जाता है, इसमें ग्रीस नहीं भरा जाता है। ग्रीस में ज़्यादा भरोगे तो वापस पूरा अंदर क्लच में पूरा जाने के बाद गाड़ी झटका मारना चालू हो जाता है। जिसमें ग्रीस अगर आपको लगाना है, अंगुली से हल्का से चटा सकते हो। चटाई मतलब कैसे, मामूली से एकदम। अब वो ग्रीस पूरा भर के ग्रीस इसमें मत लगाना, इसमें ग्रीस नहीं आता है।